जो नहीं बोल सकता बाहर को रहा सामने बैठा हुआ है। आज भी ये इसका संभाल रहा है साउंड सिस्टम। इसके ऑफिसर से दो सारे आगे बैठे हुए। बच्चों की परफॉर्मेंस है, मन भी ले रहा। So Lord, we want to thank you once again as you bring us back. All the presentations is to come, and their Lord, their parents too will be proud of their children. हंसी रोकी। We just want to pray that. So cute. ये जी साउंड सिस्टम सारा। आज मार्क की ड्यूटी इधर नहीं, मार्क की ड्यूटी कंप्यूटर पर है, स्लाइड्स वगैरह सब कुछ चलाना। तो भाई साहब इधर बैठे हुए हैं। इसको मैं बुला रहा हूँ, देख नहीं रहा इस तरफ। गुड मॉर्निंग एवरीवन। ओह नए दिन का आगाज़ हो चुका है। सुबह के हो रहे हैं 7:20 और पूरी रात हैवी रेन होती रही है। उसके बाद अभी मौसम कुछ इस तरह का है। क्या व्यू है यार हमारी बालकनी का, रोज़ देखने को मिलता है और अच्छा लगता है। आप लोग को भी दिखाते हैं। सूरज निकला है भाई, और ये देखो यार। और हमारा ये जो है ना घर का जो माइकल जैक्सन साहब है, ये वो इसकी कॉपी गई इसकी। हेलो Are you hanging? हाँ Here, show. इसको जो माइकल जैक्सन के शौक चढ़ा हुआ ना, डांस करता रहता है। चल जी मिलते हैं आपको और दिखाते हैं कि आज के दिन क्या क्या हो रहा है। मार्क जा रहा है भाई साइकिलिंग के लिए। मौसम बहुत अच्छा हुआ है, बारिश होने वाली है। और थोड़ी देर में जो है विकास और मानविल ने भी जाना है, तो इसे कह रहे हैं कि रुक जाओ, नीचे फिर लॉबी में खड़े हो जाना, वेट कर लेना, वहाँ नीचे नहीं उतरना। चलो जी, एक तो जा चुका है, एक जाने की तैयारी है। चलो भाई, एक तो अचानक जो है ना हेलमेट आज नहीं पहना भाई साहब ने। ओह ठंडर साउंड। चलो लेट्स गो। चलो चलो भाई साहब, मामा बोरी डोंट टेक लॉन्ग। चलो पार्टी इन द एलिवेटर। द कैमरे में लगे हैं, सिक्योरिटी की अच्छी। हैप्पी नाउ? लुक एट मी, हैप्पी और नॉट? डिड यू अरेंज योर हेयर? यस और नो? अभी देखो बाल उसके अरेंज हो रहे। चो क्या बात है भाई, एक नंबर एक नंबर। भाई इसका इधर है मार्क भाई। चलो जी, बाइक से हेलमेट ले लिया, क्या बात है, वाह वाह। ये जी आप लोग को अपडेट करें, इधर तो दोनों भाई लगे हुए। जब तक मैं आप लोग को कुछ दिखाना चाह रहा था कि दरख्त गिरने के बाद क्या सूरत हाल हुई, लेकिन बारिश होने वाली है। बारिश हुई भी है हल्की हल्की। ये है दरख्त पर जो लाइटनिंग हुई है, उसके बाद ये देखें ये हाल हुआ है यहाँ का। सो हेलो एवरीवन, ये देखें जी हैवी रेन आ रही, तो से लाइटनिंग हो रही है ठीक ठाक। इसी लाइटनिंग की वजह से नीचे जो आप लोग हमारे पुराने व्लॉग में देख चुके हैं, 2 दिन 3 दिन पीछे वाला व्लॉग देख लेना यार, जो दरख्त पे स्ट्राइक हुई थी। डबल स्ट्राइक नहीं, हाँ आवाज़ें सुनो। और इसका ये है फेवरेट वेदर भाई साहब का। लेकिन जब ज़्यादा बारिश हो, अंदर आ जाता है, और लाइटनिंग ज़्यादा हो तो हम अलाउ नहीं करते ना, खुद आता है। तो भाई साहब ये देखें उधर से बादल कैसे आ रहे हैं, और ये इधर शावर खुल गया भाई। ये अगर आप देखिए तो बट हाँ भाई, इट लुक्स लाइक इट्स रेनिंग, इट इज़ रेनिंग बडी। वहाँ पर बारिश होगी और यहाँ पहुँचने वाली थोड़ी सेकंड्स में। वाह, जैसी गर्मी थी ना, बस हम लोग दुआ करते हैं कि बारिश जो है यहाँ खैर की हो। ये देखो इस तरफ बादल नहीं है इतने जितने इस तरफ है। उफ
ये देखें जी। हेलो मिस्टर। चलो वो बारिश आने शुरू हो गई। वाह, एंजॉय करें भी आप हमारे साथ बारिश। See as usual, feels like लाइट ने स्ट्राइक किया है, सॉरी। और लाइट होगी ट्रिप, बहुत ज़्यादा लाइटनिंग हो रही है। अगेन हैव टू वेट, क्योंकि मैं बार बार उसको ऑन ऑफ नहीं कर सकता। अगर फिर स्ट्राइक होगी लाइट की हमारी बिल्डिंग पे फिर मसला है, तो थोड़ा वेट करना पड़ेगा। वेट कर ये तेज, मैं कैसे बताऊँ यार। ये जी हमारा बेडरूम है और ये देखो इतनी तेज़ बारिश हो रही है और खिड़की बंद होने के बावजूद भी हल्का हल्का पानी इधर साइड से आ रहा है। ये ऊपर से पानी आ रहा है हल्का, और ये ठीक ठाक हल्का भी नहीं ज़्यादा हो रहा है। देखिए ये मलेशियन बारिश इस तरह की। भाई क्राइंग। बारिश इतनी तेज़ है, वो डरा हुआ है। ये देखो कुछ भी नज़र नहीं आ रहा, सामने वाली बिल्डिंग भी नज़र नहीं आ रही भाई। बहुत बड़ी ठीक ठाक पानी जमा हो गया। मैं इसको खोल नहीं रहा क्योंकि हवा ठीक ठाक तेज़ है। इसको खोला साफ़ करने के लिए तो फिर मसला हो जाना है, कुछ नज़र नहीं आएगा आपको। उस दिन भी जो दरख्त गिरा ऐसे ही, बारिश बहुत तेज़ थी, स्ट्राइक हुआ है। और ट्रैफिक चल रही है, ट्रैफिक यानी कि नहीं चल रही, ट्रैफिक चल रही लेकिन स्लो। ये देखो यहाँ की बारिश है जी ऐसी स्केरी बारिश। मैं थोड़ा सा हिम्मत करके बाहर जा रहा हूँ। ये देखें गाड़ियाँ नीचे रुक चुकी हैं, कोई गाड़ी नहीं है। दोपहर के 5 बज रहे हैं और बारिश इतनी तेज़ है, लाइट नहीं है। देखो बहुत स्केरी है, बहुत ज़्यादा। जल्दी से आपको दिखाओ, चेक इट आउट गाइस। ये देखो पीछे कैसी हालत है बारिश में। बारिश बहुत तेज़ है, बालों की हालत भी कुछ इस तरह की हो रही है। और ये भाई साहब तो ऐसे ही डरा हुआ। हेलो चेक करें भाई, चेक इट आउट गाइस। ये देखो हवा और पानी, लाइटिंग जो हो रही है। भाई लोगों चेक करो, आपका भाई बड़ी मुश्किल से खड़ा हो पा रहा है। ये यार चेक इट आउट। आज कुछ ज़्यादा ही बारिश और हवा चल रही है। देखो यार, ये देख रहे हो। और ये छोटा आया है इधर मुझे देख के। ओह आई थिंक आई हैव टू गो इन, आई हैव टू गो इन। चले जी, ये जब रुकती तो दिखाते हैं आपको एक सूरत हाल। इधर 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 अपना चेहरा दिखा, कितना खुश है। ये वजह है बारिश रुक गई। वैसी तो नहीं रुकी लेकिन रुकी है। अभी भी हो रही है बारिश लेकिन हल्की है। और लाइट्स भी मैंने ऑन कर ली, फैन ऑन है। अब वो लोग इतनी हैवी बारिश के बाद भी भाई गर्म ही है इधर। ये ट्रॉपिकल कंट्री, इधर बारिश ऐसी ही है। Blok semua. Ha.